Dear students, in our last lecture we studied about order of subject and predicate. In that we have already read about interrogative sentences. We studied that in an interrogative sentence the subject remains after the part of predicate. Okay. For example, are feeling happy. This is the part of predicate. This is predicate. And after are, the subject you had been written. So are is the part of predicate, and after predicate, the subject comes in interrogative sentence. Today we shall read about imperative sentence. In an imperative sentence, the subject remains hidden. I have already told you, while studying imperative sentence, I have already told you that in imperative sentence, the subject you is hidden. Example. Open the door. Open the door. This is the example of an imperative sentence. And here, open is a verb. And the subject you, is hidden. Yeah, subject you छिपा हुआ है. Open the door means you open the door. Here you छिपा हुआ है. In many optative imperative sentences, the subject you is hidden, and sometimes the subject I also remain behind. For example, thank you. Thank you is an example of imperative sentence. And thank you means I thank you. Thank you means I thank you. Here the subject I is hidden. Here the subject I is left out. Okay? So you and I will be considered the subject of imperative sentence. Next, optative sentence. In many optative sentence, the subject comes after the part of predicate. For example, may God bless you. May God bless you is an example of optative sentence. And you know that an optative sentence ends in exclamation sign. Here, may bless you is predicate. May bless you is predicate, and God is subject. God is subject. May God bless you. May bless you is predicate. So, may is the part of predicate. And after the part of predicate, subject comes. So, in optative sentence, you can say that the subject comes after the part of the predicate. Likewise, exclamatory sentence. Exclamatory sentence में subject कहाँ रहता है? Now, in exclamatory sentence, the subject generally comes towards the end part of the sentence. Example that the exclamatory sentence ke, what a beautiful flower. What a beautiful flower.
What a beautiful flower is an example of exclamatory sentence. In this sentence, the subject and the part of predicate is hidden. What a beautiful flower means, what a beautiful flower it is. जो इट और इज ये इस सेंटेंस में छिपा हुआ है, तो यहाँ जो सब्जेक्ट है हम कहेंगे कि भाई इट इसमें सब्जेक्ट है, जो कि एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस के एंड पार्ट की ओर आता है। और इसमें व्हाट अ ब्यूटीफुल फ्लावर को हम व्हाट अ ब्यूटीफुल फ्लावर इट इज भी लिख सकते हैं। तो ये एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस के अनुसार तो इसका जो सब्जेक्ट है वो कभी छिपा हुआ भी रहता है और कभी ऐसे बिना छिपा हुआ में भी आता है। तो जनरली एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में जो सब्जेक्ट है वो सेंटेंस के लास्ट की ओर आता है, यानी कि प्रेडिकेट के लास्ट पार्ट की ओर आता है। ओके, डिड यू अंडरस्टैंड? नाउ वी शैल स्टडी सब्जेक्ट इन डिफरेंट फॉर्म्स। वे सब्जेक्ट किस किस फॉर्म में रह सकता है और प्रेडिकेट किस किस फॉर्म में रह सकता है, अब इसमें पढ़ेंगे। सब्जेक्ट इन डिफरेंट फॉर्म्स और प्रेडिकेट इन डिफरेंट फॉर्म्स। सबसे पहले हम सब्जेक्ट के बारे में पढ़ेंगे, ये सब्जेक्ट किस किस फॉर्म में रह सकता है। भाई जो सब्जेक्ट है वो नाउन प्रोनाउन हो सकता है, सब्जेक्ट जो है वो एडजेक्टिव और नाउन प्रोनाउन भी हो सकता है, सब्जेक्ट जो है वो डिटरमिनर एडजेक्टिव नाउन प्रोनाउन भी हो सकता है, जो सब्जेक्ट है वो डिटरमिनर एडजेक्टिव नाउन या प्रोनाउन या एडजेक्टिव फ्रेज इस तरह हो सकता है, या सब्जेक्ट जीरोंड या इन्फिनिटिव भी हो सकता है। वे सब्जेक्ट ये विभिन्न प्रकार के हो सकते हैं, तो उनमें से मैं कुछ एग्जाम्पल्स आपके सामने रखता हूँ जो आपके सामने मैं पढ़ाने जा रहा हूँ। सबसे पहले देखेंगे सब्जेक्ट नाउन और प्रोनाउन में कैसे होता है। जैसे बर्ड्स, बर्ड्स फ्लाई, बर्ड्स फ्लाई, यहाँ बर्ड्स सब्जेक्ट है और ये एक नाउन है, ठीक है। नेक्स्ट कहेंगे वी प्ले, वी प्ले, हम खेलते हैं, इसमें वी सब्जेक्ट है और वी एक प्रोनाउन है। तो इस तरह जो सब्जेक्ट हमारे सामने आया वो नाउन भी हो सकता है, प्रोनाउन भी हो सकता है। नेक्स्ट डिटर्मिनर और नाउन, डिटर्मिनर और नाउन, एग्जाम्पल ए बर्ड फ्लू, ए बर्ड फ्लू, या ए डिटर्मिनर है, बर्ड नाउन है एंड फ्लू यहाँ प्रेडिकेट या वर्ब है। नेक्स्ट सम बॉयज प्लेड, सम बॉयज प्लेड, इसमें सम डिटर्मिनर है और बॉयज नाउन है और प्लेड प्रेडिकेट है। और अपना सब्जेक्ट कैसे हो सकता है, डिटर्मिनर एडजेक्टिव और नाउन भी हो सकता है। जैसे एग्जांपल ऑल गुड पीपल प्रे, ऑल गुड पीपल प्रे, हियर ऑल डिटर्मिनर है, गुड एडजेक्टिव है, पीपल नाउन है और प्रे प्रेडिकेट है। इस तरह आवर इंग्लिश टीचर केम, आवर डिटर्मिनर है, इंग्लिश एडजेक्टिव है, टीचर नाउन है और केम प्रेडिकेट है। ओके, और अपना सब्जेक्ट डिटर्मिनर एडजेक्टिव और नाउन या एडजेक्टिव फ्रेज भी हो सकता है। एग्जाम्पल ए रिच मैन हु हेल्प्स अदर्स इज हैप्पी, ए रिच मैन हु हेल्प्स अदर्स इज हैप्पी, हियर ए डिटर्मिनर का काम करता है, रिच एडजेक्टिव के रूप में प्रयोग किया गया है, मैन नाउन के रूप में प्रयोग किया गया है एंड हु हेल्प्स अदर्स ये एडजेक्टिव फ्रेज के रूप में प्रयोग किया गया है एंड इज हैप्पी ये प्रेडिकेट है। लाइकवाइज अपना जो सब्जेक्ट है हम उसको जीरंड या इन्फिनिटिव के रूप में भी प्रयोग कर सकते हैं। जीरंड में जैसे सिंगिंग प्लीजेस ऑल या सिंगिंग प्लीज ऑल, हियर द वर्ड सिंगिंग नाउन प्लस वर्ब फॉर्म इज जीरंड फॉर्म होता है, प्लस सिंगिंग जीरंड है और प्लीज ऑल प्रेडिकेट है। नेक्स्ट इन्फिनेटिव,
टू ईयर इज ह्यूमन, टू ईयर यहाँ टू इन्फिनिटिव हो गया और इज ह्यूमन ये प्रेडिकेट है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कि भाई प्रेडिकेट इन डिफरेंट फॉर्म्स, प्रेडिकेट इन डिफरेंट फॉर्म्स। तो इसमें हम देखेंगे प्रेडिकेट किस तरह अलग अलग फॉर्म में यूज किया जा सकता है, सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट, प्रेडिकेट इन डिफरेंट फॉर्म्स। प्रेडिकेट इन डिफरेंट फॉर्म्स, तो प्रेडिकेट में अपना वर्ब हो सकता है, प्रेडिकेट वर्ब और कॉम्प्लीमेंट हो सकता है, प्रेडिकेट वर्ब कॉम्प्लीमेंट सॉरी वर्ब और नाउन या नाउन फ्रेज हो सकता है, प्रेडिकेट वर्ब और ऑब्जेक्ट हो सकता है, ऑब्जेक्ट में इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो सकता है, प्रेडिकेट और किस फॉर्म में हो सकता है हम फिर नेक्स्ट लेक्चर में देंगे। आज के लिए हम ये वाला पेज आपको समझाते हैं। सब्जेक्ट में जैसे ही इज टॉल, या इज वर्ब है और टॉल कॉम्प्लीमेंट है, और ये जो कॉम्प्लीमेंट है टॉल ये एक एडजेक्टिव है। रविंद्रनाथ वाज ए पोएट, रविंद्रनाथ मीन्स रविंद्रनाथ टैगोर वाज ए पोएट, या ए पोएट एक नाउन है, यानी कि ये एक ए पोएट कॉम्प्लीमेंट है और वो एक नाउन है। द फैक्ट इज दैट ही इज अ थीफ, दैट ही इज अ थीफ ये कॉम्प्लीमेंट है और ये नाउन क्लॉज है। इस तरह जो कॉम्प्लीमेंट है वो एडजेक्टिव के रूप में भी यूज हो सकता है, नाउन के रूप में यूज हो सकता है और नाउन क्लॉज के रूप में भी यूज हो सकता है। नेक्स्ट प्रेडिकेट अपना वर्ब और नाउन या नाउन फ्रेज के रूप में कैसे यूज होता है। दे सो लायन, दे सो लायन, यहाँ ओ लायन एक नाउन है, इसमें वर्ब सो आया और ए लायन, यानी कि प्रेडिकेट में सिर्फ वर्ब और नाउन है। नेक्स्ट शाहजहां बिल्ट द ब्यूटीफुल ताजमहल, यहाँ बिल्ट वर्ब हो गया और ये द ब्यूटीफुल ताजमहल नाउन फ्रेज हो गया, यानी कि अपना यहाँ जो प्रेडिकेट आया वो वर्ब प्लस नाउन फ्रेज हो गया। नेक्स्ट द रिच मैन गेव हिज सन ए कार, यहाँ गेव वर्ब है, हिज सन ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है और ये कार डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। डायरेक्ट ऑब्जेक्ट किसको बोलते हैं, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट किसको बोलते हैं, जो पर्सन से वो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होते हैं और जो थिंग से वो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होते हैं, इसलिए कार एक थिंग है तो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया। इस तरह द ओल्ड लेडी टोल्ड हर ग्रैंड चिल्ड्रेन ए लॉट ऑफ स्टोरीज, यहाँ टोल्ड वर्ब है, हर ग्रैंड चिल्ड्रेन ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है और लॉट ऑफ स्टोरीज ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। ओके, इन नेक्स्ट लेक्चर वी शैल स्टडी मोर।